वेलकम यू ऑल टू अवर यूट्यूब चैनल जेके एग्ज़ाम ट्रिप। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जेके एसएसबी की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जो इलेक्शन असिस्टेंट के जो सीबीटी हो रहे थे, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो हो रहे थे, उनकी डेट यहाँ पर कश्मीरी कैंडिडेट्स की पोस्टपोन कर दी गई थी वेदर कंडीशन की वजह से। तो अब उनका एग्ज़ाम दोबारा से लिया जाएगा। उसके लिए यहाँ पर नई नोटिफिकेशन जेके एसएसबी ने निकाली है। इस नोटिफिकेशन को डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि हर लेटेस्ट अपडेट आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचती रहे। तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि जो आपके एग्ज़ाम 23 फेब 2022 को होने वाले थे, वो वेदर कंडीशन की वजह से पोस्टपोन हो गए थे। अब आपके वही एग्ज़ाम जो है वो 16/3/2022 से लिए जाएंगे और आपका जो सेंटर रहने वाला है वो NIELT ओल्ड रोड रघुनाथ बडगाम के जो सेंटर है वहाँ पे आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। और यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि जो आपके एडमिट कार्ड हैं वो आपके 12/3/2022 से वेबसाइट से डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगे और आप वहाँ से सीधा जाके डाउनलोड भी कर सकते हो। ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर देखा जाए कौन कौन से कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पे नाम है। सबसे पहले यहाँ पे जो अल्फ़ाबेट H से जो स्टार्ट होते हैं नेम, उनका यहाँ से हो रहा है। और यहाँ पे आपका रिपोर्टिंग टाइम भी लिखा है, टेस्ट टाइम भी लिखा है, टेस्ट डेट भी लिखी है और आपका एग्ज़ाम किस जगह पे होगा वो भी सब कुछ यहाँ पे इन्होंने लिखा है। ठीक है। यहाँ पे आप अपना नाम सर्च करके अपना देख सकते हो। बाद में आपका जो कि एडमिट कार्ड भी आएगा, वहाँ पे भी लिखा होगा कि आपका एग्ज़ाम कहाँ पे है, कितने बजे है, कौन से सेंटर में है और कौन से बैच में है। अब यहाँ पे अभी सभी कैंडिडेट्स का नहीं आया है, कुछ कैंडिडेट्स का आया है। हम यहाँ पे लास्ट तक जाते हैं। जब लास्ट तक जाते हैं यहाँ पे आपको दिखेगा अल्फ़ाबेट I वाला, ये इनायतुल्ला डार है। यहाँ तक जो कैंडिडेट जिनका नाम आया है H से लेके I तक, इनका टाइपिंग टेस्ट होगा। और जो बाकी वाले कैंडिडेट रह गए हैं उसके लिए अलग से नोटिफिकेशन आएगा, फिर उनका टाइपिंग टेस्ट होगा। ठीक है। तो ये थी आज की नोटिफिकेशन जो इलेक्शन असिस्टेंट के कैंडिडेट्स के लिए थी। तो आज की वीडियो में आपके साथ यही डिस्कस करना था। गॉड ब्लेस यू ऑल, हैव अ नाइस टाइम।